हेलो दोस्तों, यशस्वी नर्सिंग के यूट्यूब चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। आज अपन बात कर रहे हैं लंग्स की जो नॉर्मल साउंड होती है या जो लंग्स की अबनॉर्मल साउंड है उसके रिगार्डिंग। तो पिछले सेशन में अपना था कि लंग्स की जो नॉर्मल साउंड थी या लंग्स की जो भी एनाटॉमी थी उसके रिगार्डिंग था। तो आज की अपन शुरुआत करते हैं लंग्स की अबनॉर्मल साउंड के रिगार्डिंग। सबसे पहले एक बार अपन समरी कर लेते हैं जो लंग्स की जो नॉर्मल साउंड होती है। तो फिलहाल अपन बात करें लंग्स की जो नॉर्मल साउंड है, ठीक है। ये समरी करने के बाद अपन कंप्लीट करेंगे लंग्स की जो अब नॉर्मल साउंड है और विथ जो भी इसकी साउंड्स कैसी आती है क्या आती है उसके अकॉर्डिंग। तो सभी से रिक्वेस्ट है कि अब जो भी वीडियो में जो कैंडिडेट नए आए हैं तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर अपन इंफॉर्मेटिव वीडियो लाते रहेंगे और कम्प्लीटली नोट सेट के अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चंस पुटअप हो रहे हैं बार बार उनको अपन डिटेल में पढ़ेंगे। तो सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को और चैनल को ज़रूर एक बार सब्सक्राइब कर लें। तो स्टार्ट करते हैं लंग्स की जो नॉर्मल साउंड है। पिछले सेशन में अपन ने पढ़ा 3 नॉर्मल साउंड होती है। फर्स्ट कौन सी है? फर्स्ट है अपनी ब्रोंकियल, ठीक है। तो ब्रोंकियल साउंड है। और सेकंड है ब्रोंकियो वेस्कुलर। क्या है? ब्रोंकियो वेस्कुलर साउंड, ठीक है। और नेक्स्ट है अपनी थर्ड नंबर पे वेस्कुलर साउंड। क्या है? वेस्कुलर साउंड, ठीक है। यहाँ तक तो सब सब एकदम नॉर्मल है। यहाँ अपन आगे बात कर लें कि ये ब्रोंकियल एयर मतलब जो ब्रोंकियल है साउंड वो आती कहाँ से है। अगर अपन प्रॉपर लोकेशन की बात करें तो लोकेशन है इसकी प्रॉपर है ट्रेकिया। यह है ट्रेकिया, ठीक है। ये ट्रेकियल एरिया से आती है, ट्रेकियल एरिया से आती है। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं ये जो ब्रोंकियल है वो साउंड रहती कैसी है। रहती कैसी है उसके लिए अपन बात करते हैं। जैसे हम ये मान लो अपना ये ट्रेकिया हो गया और ये हो गया अपन का लंग्स हो गया, ठीक है। अगर यहाँ से अगर एयर एंट्री कर रही है, कहाँ से? अगर ट्रेकिया रूट से अगर एयर एंट्री कर रही है तो उस टाइम क्या रहेगी? ये एयर रहेगी अपन की हाई पिच। क्या रहेगी? हाई हाई पिच साउंड रहेगी। क्या रहेगी? हाई पिच साउंड रहेगी। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं थर्ड नंबर पे कि अगर ये इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन के दौरान क्या रहेगी। तो अपन बात करते हैं इंस्पिरेशन के दौरान। इंस्पिरेशन के दौरान क्या रहेगी? ये रहेगी शॉर्टर। क्या रहेगी? शॉर्टर रहेगी। और एक्सपिरेशन के दौरान क्या रहेगी? ये एक्सपिरेशन के दौरान ये रहेगी ग्रेटर। क्या रहेगी? ग्रेटर, ठीक है। तो ये बेसिक बेसिक है। आज तक अगर अपन क्वेश्चन पुटअप की बात करें तो क्वेश्चन पुटअप ओनली फॉर यहीं से हुआ था कि भाई अगर ट्रेक ब्रोंकियल एरिया है या ट्रेकियल एरिया है तो वहाँ से अगर साउंड जनरेट हो रही तो वो कैसी रहेगी। तो याद रखना अपन को हाई पिच। हाई पिच कैसे याद रखते हैं? जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम का लोअर ट्रैक आता है, लोअर ट्रैक में सबसे हाई क्या एरिया रहता है? ट्रेकिया रहता है। जो ट्रेकियल रूट से जो भी एयर आएगी मतलब जो भी वॉइस जनरेट होगी वो क्या रहेगी? हाई पिच रहेगी, ठीक है। यहाँ तक तो सब ठीक है। अब नेक्स्ट अपन चलते हैं ब्रोंकियो वेस्कुलर की तरफ। बात करते हैं ब्रोंकियो वेस्कुलर। तो ब्रोंकियो वेस्कुलर जैसे नाम से पता चल रहा है तो ये कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है? ये ब्रोंकियल एरिया से स्टार्ट हो रही है, ठीक है ना। ये कहाँ से हो रही है? ब्रोंकियल एरिया। ब्रोंकियल एरिया कहाँ होता है? जैसे अपन ने एनाटोमी में पढ़ा था, ये ट्रेकिया हो गया। ट्रेकिया जैसे बाइफ्रिकेट होता है कैरिना के अंदर, कैरिना फिर वापस बाइफ्रिकेट होता है अपनी प्राइमरी ब्रोंकी के अंदर। ये यहाँ पे हो गया अपना कैरिना, यहाँ पे होगी प्राइमरी, और प्राइमरी फिर वापस बाइफ्रिकेट होती है सेकेंडरी के अंदर। तो यहाँ पे होगी सेकेंडरी और फिर वापस होती है टर्सरी के अंदर, तो ये होगी टर्सरी। तो ये जितना ही एरिया है प्राइमरी सेकेंडरी और टर्सरी ये किस में आता है? ये ब्रोंकी एरिया में आता है। किस में आती है? ब्रोंकी एरिया। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं ये ब्रोंकी एरिया, ये तो हो गई लोकेशन। अब ये साउंड कैसी रहेगी? अब साउंड की बात करें तो ये साउंड रहेगी अपन की मीडियम पिच रहेगी। क्या रहेगी? मीडियम पिच साउंड रहेगी, ठीक है ना। तो मीडियम पिच क्यों रहेगी? क्योंकि ये मिडिल एरिया है। जैसे ये ऊपर का एरिया ये हो गया ट्रेकिया और ये बीच का एरिया क्या हो गया अपन का? ब्रोंकी एरिया। जो ये सारा मीडिया का है मतलब बीच का एरिया है, तो ये हो गया अपनी मिड पिच। ऐसे याद रख सकते हैं अपन। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं कि ये इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन के दौरान क्या रहेगा। तो इंस्पिरेशन के दौरान क्या रहेगा? इंस्पिरेशन इक्वल टू एक्सपिरेशन, ठीक है ना। इसमें क्या रहेगा? बेसिक बेसिक है कि मीडियम में रहती है तो मीडियम पिच, और इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन क्या रहता है इसमें? इक्वल। याद रहेगा यहाँ तक। नेक्स्ट अपन चलते हैं वेस्कुलर से। तो वेस्कुलर साउंड से अपन को क्या याद रखना है? वेस्कुलर मतलब होता है
पेरिफेरल, ठीक है ना, पेरिफेरल ऑफ लंग्स। जो लंग्स की जो पेरिफेरल एरिया है वहाँ से साउंड जनरेट होती है। अब पेरिफेरल एरिया कैसे अपन डायग्राम से पता करते हैं एक बार। जैसे ये मान लो लंग्स हो गया, तो लंग्स की ये बाहर की लेयर होगी और ये लंग्स की क्या होगी, इंटरनल लेयर होगी, ठीक है। बाहर की को अपन क्या बोल रहे हैं, प्लूरल, और इंटरनल को क्या बोलते हैं, विस्लर। अब इन दोनों पार्ट के बीच में क्या रहता है, प्लूरल फ्लूइड रहता है। क्या रहता है, प्लूरल फ्लूइड। तो ये सारा एरिया है, तो इसको अपन बोलते हैं पेरिफेरल ऑफ लंग्स, ठीक है। अब अपन बात करते हैं इसकी साउंड्स कैसी रहेगी। तो साउंड की है कि नीचे का एरिया है, नीचे से क्या याद सकते हैं अपन कि लो पिच साउंड, ठीक है ना। क्या रहेगी, नीचे के एरिया मतलब लो पिच साउंड। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन के दौरान क्या रहेगा। तो इसमें क्या रहेगा, इंस्पिरेशन रहेगा, इंस्पिरेशन तो रहेगा ग्रेटर, इंस्पिरेशन रहेगा ग्रेटर, और एक्सपिरेशन क्या रहेगा, एक्सपिरेशन रहेगा शॉर्टर। क्या रहेगा, शॉर्टर, ठीक है। तो यहाँ तक बेसिक चीज़ें जो अपन ने पिछले सेशन में भी देख लिया था, पर वापस अपन ने एक बार समरी कर लिए, ठीक है। अब आज का जो वीडियो बनाने का पर्पज अपन का था कि भाई अपन अब नॉर्मल साउंड के रिगार्डिंग, तो अब नॉर्मल साउंड के लिए अपन को क्या क्या है, अब नॉर्मल साउंड के लिए एक छोटी सी एक निमोनिक बना के अपन उसको याद रख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं अपन अब नॉर्मल लंग्स साउंड, ठीक है। अब नॉर्मल लंग साउंड के लिए एक छोटी सी निमोनिक बना रखी है मैंने। निमोनिक क्या है कि कौन फंसा प्यार में वो रोएगा, रोएगा सारी जिंदगी, ठीक है। या मान लो सारी रात, ठीक है। कौन फंसा प्यार में वो रोएगा सारी रात, ऐसे याद हो जाएगा, ठीक है ना। तो अपन बात करते हैं कि ट्रिक है, ये तो ट्रिक हो गई अपन की। अब ट्रिक के अकॉर्डिंग अपन चलते हैं। जैसे फर्स्ट है कौन को मैं यहाँ से लिख रहा हूँ ऐसे, ठीक है ना, कौन, ये हो गया फंसा, ये प्यार से अपन ने पी को उठाया, वो से अपन ने डब्ल्यू को उठाया, और रोएगा तो अपन ने आर को उठाया यहाँ, और एस को उठाया एस से, मतलब सारे से उठाया अपन ने एस से, ठीक है। तो यहाँ पे अपन ने सी ले लिया, यहाँ पे एफ ले लिया, यहाँ पे पी ले लिया, यहाँ डब्ल्यू ले लिया, यहाँ आर ले लिया, यहाँ एस ले लिया। अब अपन अब नॉर्मल साउंड की बात करें तो अब नॉर्मल साउंड कितनी होती है, 1 2 3 4 5 और 6 होती है। अब अपन इसको डिवाइडेशन करके चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आप सबसे पहले इसको सुनो, जो भी साउंड्स होती है उसको अपन सुनेंगे, ठीक है। सुनने के लिए सबसे पहले अपन आप ये अब नॉर्मल साउंड सुनो, ठीक है। वापस सुनो एक बार। तो ये है अपनी कोर्स क्रेकल साउंड आई थी। कैसी आई थी, कोर्स क्रेकल। अब इसकी अपन फाइंडिंग कैसे करनी है, अपन को कोर्स क्रेकल की फाइंडिंग कैसे करनी है, तो उसके लिए अपन ने जो भी ट्रिक बना रखी थी इसका वापस अपन नाम मेंशन कर रहे हैं, ठीक है। कौन फंसा प्यार में वो रोएगा सारी रात के अकॉर्डिंग। तो कौन से क्या रहेगा, अपनी रहेगी कोर्स क्रेकल साउंड। क्या रहेगी, कोर्स क्रेकल साउंड, ठीक है। और फंसा से क्या होगा कि फाइन, फाइन क्रेकल साउंड। क्या रहेगी, फाइन क्रेकल साउंड। और फंसा प्यार का मतलब क्या रहेगा, प्लूरल, प्लूरल फ्रिक्शन, फ्रिक्शन रब, ठीक है। और वो का मतलब विजिंग साउंड। क्या रहेगी, विजिंग साउंड, ठीक है, विजिंग साउंड। और आर रोएगा मतलब आर बोले तो रोंकी साउंड, रोंकी। और सारी रात, सारी बोले तो स्टाइडर। क्या रहेगी, स्टाइडर साउंड, ठीक है। तो वो ट्रिक के अकॉर्डिंग अपन ने यहाँ पर मेंशन कर दिया है। और नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं, जैसे अपन ने सुना था क्रेकल्स की जो वॉइस सुनी थी आपने, तो
उसकी जो प्रॉपर लोकेशन क्या रहेगी, तो लोकेशन के अकॉर्डिंग बात करें तो इसकी प्रॉपर लोकेशन रहेगी अपनी की ब्रोंकी की, क्या रहेगी, अगर लोकेशन की मैं बात करूं, यहाँ पे लिख देता हूँ लोकेशन। तो लोकेशन कहाँ से जनरेट हो रही है, वो जनरेट हो रही है अपनी ब्रोंकी एरिया से, जो अपन ने पहले सेशन में पढ़ा था। कहाँ से होती है, ब्रोंकी एरिया, ब्रोंकी एरिया। तो ब्रोंकी एरिया से ये जनरेट होती है। अब फाइन क्रिकल कहाँ से जनरेट होती है, फाइन क्रिकल होती है अपनी ब्रोंकियल, ब्रोंकियल विथ एल्वोलिस के लिए, ठीक है, ब्रोंकियल विथ एल्वोलिस से। और नेक्स्ट अपन बात करते हैं प्लूरल फ्रिक्शन। प्लूरल से नाम से पता चल रहा है, नाम से पता मतलब प्लूरल फ्रिक्शन, जो पेराइट अपनी प्लूरल लेयर है ना, वहाँ से जनरेट हो रही है, क्या से हो रही है, प्लूरल लेयर से जनरेट हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं विजिंग्स। विजिंग होती है अपनी मल्टीपल पार्ट्स होते हैं ये लंग्स के, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ पर्टिकुलर नो एनी पार्ट, नो एनी पार्ट बट जनरेट ऑफ मल्टीपल पार्ट, मल्टीपल मल्टीपल एरिया, ठीक है। तो यहाँ पे अपन ये मिल छोटा सा लिख सकते हैं कि ये मल्टीपल एरिया से होती है, क्या होती है, मल्टीपल एरिया, ठीक है। जो भी मल्टीपल एरिया बोलो, जो भी नेरोइंग होगा वहाँ से आती है विजिंग साउंड। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं रोंकी एरिया। तो रोंकी कहाँ से होती है, रोंकी होती है अपन की ट्रेकिया से, कहाँ से होती है, ट्रेकियल एरिया से। और लास्ट में बात करते हैं अपन स्टाइडर। स्टाइडर साउंड कहाँ से आती है, ये आती है अपनी की इपीग्लोटिस से, ठीक है, इपीग्लोटिस से। अब एक छोटा सा अपन देखें कि अपन ने एक सीक्वेंस वाइज बनाई है। सीक्वेंस कैसे बनी है, जैसे लंग्स की अगर मैं बात करूँ कहाँ से जनरेट होती है, ये हो गया अपना ट्रेकिया, ट्रेकिया के बाद में ये कैरिना, कैरिना के बाद में ये प्राइमरी, प्राइमरी के बाद में ये सेकेंडरी, सेकेंडरी के बाद में ये टर्सरी, ठीक है। ये अपन इसी के अकॉर्डिंग डिवाइडेशन होता है। अब अपन ने जैसे यहाँ कैरिना मेंशन कर दिया, यहाँ ब्रोंकी एरिया मेंशन कर दिया, ब्रोंकी एरिया हो गया, ये हो गया अपना ट्रेकिया एरिया, ठीक है। अब अपन ने बात की थी कि भाई कोर्स क्रेकल कहाँ से आएगी, कोर्स क्रेकल से आएगी अपने इस एरिया से, कौन से एरिया से, इस एरिया से आएगी कोर्स क्रेकल, कहाँ से, इस एरिया से आएगी कोर्स क्रेकल। यहाँ मैंने लिख दिया कोर्स क्रेकल साउंड, ठीक है। अब फाइन क्रेकल कहाँ से आएगी, फाइन क्रेकल आएगी जैसे ये टर्सरी एरिया के बाद में आते हैं अपने ब्रोंक्यूल्स और साथ में आएगी एल्वोलीज। तो इस एरिया से क्या आएगी अपन की, इस एरिया से आएगी अपन की फाइन क्रेकल्स, ठीक है, यहाँ से आएगी फाइन क्रेकल साउंड। नेक्स्ट अपन बात करते हैं प्लूरल। अब जैसे ही मान लो ये अपन का लंग्स है, ठीक है, ये लंग्स है, लंग्स का मैंने पहले बताया था कि ये होता है प्लूरल लेयर, अंदर की रहती है विस्लर लेयर, इन दोनों के बीच में क्या रहता है, प्लूरल फ्लूइड रहता है। तो इस फ्लूइड में अगर मान लो अगर फ्लूइड कम हो गया, फ्लूइड जैसे ही कम होगा तो इन दोनों लेयरों को क्या होगा, आपस में टक्कर होगी। जैसे टक्कर होगी तो उस टाइम एक साउंड जनरेट होती है, तो उसको क्या बोलते हैं अपन, उसको बोलते हैं अपन प्लूरल, प्लूरल फ्रिक्शन, फ्रिक्शन रब। तो ये साउंड कहाँ से जनरेट होती है, जो प्लूरल से जनरेट होती है। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं विजिंग्स। विजिंग तो मल्टीपल एरिया, वो कोई सा भी हो सकता है, जो भी नोरिंग हुआ वहाँ से आएगी विजिंग साउंड। नेक्स्ट अपन बात करते हैं ट्रेकियर। ट्रेकियल रूट से जो भी होती है, ट्रेकियल रूट से कौन सी जनरेट होती है, ट्रेकियल रूट से होती है रोंकी, कौन सी होगी, रोंकी साउंड। और फिर ट्रेकिया के ऊपर क्या रहता है, ऊपर की तरफ अपन जाते हैं तो होता है एपिग्लोटिस, माउथ की तरफ में यहाँ पे रहता है एपिग्लोटिस, एपिग्लोटिस से फिर वापस ये ट्रेकियल रूट ही होता है। तो यहाँ से कौन सी जनरेट होती है, एपिग्लोटिस से, एपिग्लोटिस लिख देता हूँ, एपिग्लोटिस से कौन सी होती है, स्टाइडर साउंड, कौन सी, स्टाइडर साउंड। तो एक अपन ने डायग्राम से अपन ने देख लिया इजीली। अब नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि इन जो भी है जो साउंड होती है वो रहती कैसी है या टाइमिंग क्या रहता है उसका। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टाइमिंग के अकॉर्डिंग क्या रहेगा, टाइमिंग क्या रहेगी। तो टाइमिंग क्या है, एक छोटी सी ट्रिक किससे भी याद रखना, ये इंस्पिरेशन के दौरान, इंस्पिरेशन
वापस इंस्पिरेशन, ये भी इंस्पिरेशन के दौरान। इंस्पिरेशन प्लूरल फ्रिक्शन का रहेगी बोथ टाइम, मतलब इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन के टाइम। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं विजिंग्स। तो विजिंग किस टाइम रहेगी अपन की? विजिंग रहेगी एक्सपिरेशन के दौरान। क्या रहेगी? एक्सपिरेशन, वापस एक्सपिरेशन, और ये वापस बोथ टाइम। ये मैंने, अगर मैं एक एक पढ़ाता ना तो एक एक, एक आप भूल जाओगे, इसलिए मैंने ये हल्की सी समरी टेबल वाइज बना के चल रहे हैं। तो इससे क्या रहेगा, इजीली याद रहेगा। कैसे याद रहेगा? इंस्पिरेशन इंस्पिरेशन बोथ, एक्सपिरेशन एक्सपिरेशन बोथ, ऐसे याद इजी रहता है। ठीक है, आपको जैसे याद करना आप वैसे कर सकते हो, बट मेरे को इजीली ऐसे बात पढ़ाने में मज़ा आता है, तो मैं इसलिए आपको ऐसे ही बता रहा हूँ। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं साउंड कैसी रहेगी। तो साउंड के रिगार्डिंग अपन बात कर लेते हैं कि साउंड से रिगार्डिंग। तो साउंड कैसी रहेगी? साउंड्स कैसी रहेगी इसमें? इसमें रहेगी लो पिच। क्या रहेगी? लो पिच, वापस हाई पिच, वापस लो पिच, और वापस हाई पिच, वापस लो पिच, और वापस हाई पिच। ठीक है, साउंड के अकॉर्डिंग अपन चलें। जैसे साउंड के अकॉर्डिंग अगर बार बार क्वेश्चन पुटअप होता है कि अगर मान लो फाइन क्रैकल साउंड आ रही है, ठीक है ना, उस पेशेंट के अंदर फाइन क्रैकल साउंड आ रही है, तो वो फाइन क्रैकल साउंड हाई पिच रहती है या लो पिच रहती है? तो अपन को आंसर में क्या लिखना है? हाई पिच लिखना है। ठीक है ना, तो ऐसे क्वेश्चन पुटअप होते हैं। तो नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं कि साउंड्स की क्वालिटी कैसी रहती है। ठीक है, ये तो साउंड हो गई। अब क्वालिटी कैसी रहती है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ साउंड की क्वालिटी। ठीक है ना, तो क्वालिटी के अकॉर्डिंग अपन बात करें तो इसमें रहेगी वेट बबलिंग साउंड। ठीक है ना, इसमें कोर्स करिकल में क्या रहती है? वेट बबलिंग साउंड होती है। और फाइन करिकल में क्या रहेगा? फाइन करिकल में ऐप आता है। फाइन करिकल में ऐप आता है, तो ऐप से क्या याद रख सकते हैं अपन कि फायर करिकल क्या आएगी? फायर क्रैकलिंग साउंड। जैसे आग लगती है ना, वैसे अभी मैं आपको साउंड सुना के एक बार बता दूंगा सारी अलग अलग। ठीक है ना, नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि प्लूरल फ्रिक्शन रब की साउंड कैसे आएगी। प्लूरल फ्रिक्शन रब की साउंड कैसे आएगी? हर्स ग्रेंटिंग साउंड आएगी। हर्स ग्रेटिंग साउंड, करकराने की आवाज़ आती है। ठीक है, नेक्स्ट अपन चलते हैं कि वीजिंग साउंड्स कैसी रहेगी। तो वीजिंग में आता है डब्ल्यू। डब्ल्यू से अपन को याद रखना है म्यूजिकल साउंड। क्या रहेगी? म्यूजिकल साउंड। ठीक है, डब्ल्यू को उल्टा करते हैं तो एम बनता है, तो इसे याद रख सकते हैं अपन। डब्ल्यू वीजिंग बोले तो म्यूजिकल साउंड रहेगी। ठीक है, और फिर अपन बात करते हैं थर्ड फोर्थ नंबर पे, फिफ्थ नंबर पे क्या है? रोंकी। तो रोंकी कैसी होगी? रोंकी रहेगी अपन की स्नोरिंग साउंड। क्या रहेगी? सोनोरियस साउंड, सोनोरियस साउंड। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं स्टाइडर की। यहाँ पे स्टाइडर, स्टाइडर कैसा रहेगी अपन की? स्टाइडर रहेगी अपन की पॉपिंग और पॉपिंग या और विसल बजती ना अपनी, विस्लिंग साउंड, विस्लिंग साउंड। जैसे मान लो विसल बजी है तो वैसी रहेगी विस्लिंग साउंड या रहेगी पॉपिंग साउंड। तो बस साउंड की क्वालिटी के अकॉर्डिंग अपन बात करें तो कोर्स क्रिकल में रहती है वेट बबलिंग साइन, फाइन क्रिकल में रहेगी फायर क्रिकलिंग साउंड, और थर्ड है अपना प्लूरल फ्रिक्शन रब में हर्ष ग्रंटिंग साउंड। और फिर अपन वीजिंग की बात करें तो वीजिंग डब्ल्यू से स्टार्ट होती है, तो उसको अपन उल्टा करते हैं तो म्यूजिकल साउंड बनती है। मतलब वीजिंग में कौन सी आती है? म्यूजिकल साउंड। और फिर बात करते हैं अपन रोंकी में, रोंकी में रहेगी सनोरिंग साउंड, और स्टार्टर में रहेगी पॉपिंग या विस्लिंग साउंड, जैसे सिटी बजती है वैसे वैसे। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं कि इसके एग्जाम्पल क्या है, मतलब कौन सी डिजीज में कौन सी साउंड्स आती है। तो फर्स्टली अपन वापस यहाँ पे मेंशन कर लेते हैं जो भी साउंड्स है उसके नेम मेंशन कर लेते हैं। फर्स्ट में अपनी क्या थी? कोर्स क्रेकल साउंड। ठीक है, सेकंड में क्या थी अपनी? फाइन क्रेकल साउंड। थर्ड नंबर पे क्या थी अपनी की? थर्ड नंबर पे थी अपनी की कौन फंसा प्यार, प्लूरल साउंड।
प्लूरल साउंड, प्लूरल फ्रिक्शन रब, ठीक है, या प्लूरल फ्रिक्शन साउंड भी लिख सकता हूँ, फ्रिक्शन लिखना पड़ेगा ना, फ्रिक्शन, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं वो रोएगा, वो बोले तो विजिंग साउंड, क्या रहेगी, विजिंग साउंड, ठीक है, वो रोएगा, आर फॉर होगा रोंकी, क्या रहेगा, रोंकी, रोंकी साउंड, रोएगा सारी रात, एस फॉर स्टार्डर, स्टार्डर, ठीक है। अब नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं कि ये साउंड्स रहती कैसी है, ठीक है, या ये कौन से एग्जाम्पल में या कौन सी डिजीज में ये साउंड्स जनरेट होती है। तो कोर्स करेकल किस में जनरेट होगी, वो जनरेट होगी अपन की फ्लूइड ओवरलोड में, ठीक है, फ्लूइड ओवरलोड, या मान लो निमोनिया, निमोनिया के पेशेंटों में, या होगी ये सिस्टिक, सिस्टिक फाइब्रोसिस, सिस्टिक फाइब्रोसिस के केस में। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं कि ये जो फाइन क्रिकल है वो किस में रहेगी, फाइन क्रिकल रहेगी अपन की एआरडीएस में, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम में, या ये होगी अपने एटलेक्टेसिस में, एटलेक्टेसिस, और या ये होगी पल्मोनरी, पल्मोनरी फाइब्रोसिस में, किस में रहेगी, पल्मोनरी फाइब्रोसिस में। नेक्स्ट अपन बात करते हैं प्लूरल फिक्शन, ये किस में रहेगी अपन के, प्लूराइटिस में बोल सकते हैं अपन, प्लूराइटिस में, ठीक है ना, जो भी अपने प्लूरल ले रहे हैं अगर उसमें इन्फ्लामेशन हुआ है या प्लूरल फ्लूइड में इन्फ्लामेशन हो उस टाइम ये आती, तो अपन बोल सकते हैं प्लूराइटिस में, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं विजिंग, विजिंग साउंड किस में आती है, ये अस्थमा के पेशेंटों में आती है, अस्थमा के पेशेंटों में। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं कि रोंकी किस में आएगी, रोंकी आएगी अपन की सीओपीडी में या निमोनिया के पेशेंटों में, निमोनिया के पेशेंटों में, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं स्टाइडर, स्टाइडर किस में आएगी, स्टाइडर आएगी जो भी ये मान लो ये क्राउड के पेशेंट है, क्राउड, या मान लो अगर किसी के एपिग्लोटिस में, एपिग्लोटाइटिस में उस टाइम, या मान लो अपर एयरवे, अपर एयरवे ब्लॉकिंग, ब्लॉकिंग, ठीक है। अपर एयरवे में अगर ब्लॉक हो रहा है तो उस टाइम क्या आएगी, स्टाइडर साउंड आएगी। तो ये अपन ने बड़ा पढ़ लिया कि ये ऐसी होती है साउंड। अब एक हल्का से इसके एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग अपन चल के देख लेंगे ये साउंड्स रहती कैसी है। तो स्टार्ट करते हैं अपन, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें साउंड वापस एक वन बाय वन आपको सारी सुना देता हूँ। सबसे पहले अपन देख रहे हैं कोर्स करेकल, ठीक है। कोर्स करेकल साउंड वापस सुनो आप एक बार। ठीक है, ये अपनी होगी कोर्स करेकल साउंड। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कोर्स करेकल के और अलावा थी अपनी फाइन करेकल। तो फाइन करेकल का देखना, ये फायर की तरफ आवाज आ रही है, हल्की सी फायर की तरफ, देखना वापस सुनना, ये फायर की तरफ आवाज आई, एक बार वापस सुनो, ऐसे, ठीक है। नेक्स्ट अपन चलते हैं प्लूरल फ्रिक्शन रब की साउंड। प्लूरल फ्रिक्शन रब की साउंड कैसी है, वापस सुनो प्लूरल फ्रिक्शन रब एक बार। ये है प्लूरल फ्रिक्शन रब की साउंड। नेक्स्ट अपन चलते हैं वीजिंग साउंड्स कैसी होती है। तो ये लो वीजिंग साउंड, वीजिंग को अपन बोलते हैं म्यूजिकल साउंड। तो ये जैसे हल्का से म्यूजिक टाइप में आवाज आ रही है, तो एक बार वापस सुनना म्यूजिकल साउंड जैसे वीजिंग साउंड है वो, ये देखो, ये है वीजिंग साउंड। अब नेक्स्ट अपन बात करते हैं रोंग की साउंड।
तो रोंग की साउंड कैसी होती है, सुनो। रोंग की एक बार वापस सुनो। ये होगी रोंग की साउंड। अब नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं लास्ट स्ट्राइडर साउंड। तो एक बार स्ट्राइडर साउंड भी सुनो। ये स्ट्राइडर। स्ट्राइडर वापस सुनो एक बार। तो ये अपन ने एग्जाम्पल से सुन लिया कि भाई आवाज़ आती कैसे। जो भी अगर मान लो अगर कोई भी एनओ है या कोई भी डॉक्टर, तो वो इससे ही डिफरेंशिएट कर सकता है कि भी वॉइस है कैसी और इसको किस कैटेगरी के अंदर डाल सकते हैं। और अगर कोई स्टेज से भी अगर सुनता है ना, तो उसको भी उसी टाइम पता चल जाता है कि इसको डिजीज क्या हो रखी है। ठीक है ना, इसलिए डॉक्टर अच्छे से सुनते हैं, या जो भी एनओ है या जो सीएचओ वो अच्छे से वॉइस सुनते हैं। तो एक बार मैं वापस इलोबरेटिव वे में आपको वापस अच्छे से बता देता हूँ। अगर अपन ने ये जो ट्रिक बनाई थी कि कौन फंसा प्यार में वो रोएगा सारी रात, तो उसके अकॉर्डिंग अपन को सारी डिजीज जो भी ये साउंड्स आती है उसका अपन फाइंडिंग कर सकते हैं। और सबसे है कौन फंसा से कोर्स, फंसा से फाइन, और प्यार में बोले तो प्लूरिफ्लेक्शन रब, वो रोएगा मतलब विजिंग्स और रोंकी और स्टाइडर। ठीक है, यहाँ तक तो ठीक है। लोकेशन के अकॉर्डिंग भी अपन देख सकते हैं कि ये ब्रोंकियस से आ रही है, ब्रोंकी एरिया के बाद में नीचे नीचे की तरफ चलते हैं तो फिर एल्वोली जाती है और ब्रोंकल आता है, तो फिर वो ब्रोंकियस की तरफ में हो गया। उससे नीचे चलते हैं तो प्लूरल लेयर आती है, तो वो प्लूरा से हो गया। ये विजिंग तो मल्टीपल एरिया से आती है, और रोंकी अपनी ट्रेकिया से, और ये ऊपर की तरफ जाते हैं तो इपिग्लोटिस। तो बेसिक बेसिक मैंने इलोबरेटिव वे में ये समरी बनाई, तो इसको आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लें और अच्छे से याद कर लें। ठीक है। और सेकंड अपन ट्रिक के अकॉर्डिंग चलें तो इंस्पिरेशन इंस्पिरेशन बोथ, एक्सप्रेशन एक्सप्रेशन बोथ। ठीक है। वापस साउंड की तरफ, क्वालिटी की तरफ चल रहे हैं, तो ये लो पिच हाई पिच, लो पिच हाई पिच, लो पिच और हाई पिच, तो इजीली याद हो जाएगा। ठीक है ना। और नेक्स्ट अपन डिजीज की तरफ चलें तो ये प्लूरल ओवरलोड में होता है, निमोनियम होता है, और सिस्टिक फाइब्रोसिस में कैसी आवाज़ आती है, कोर्स क्रेकल की तरफ में। और एआरडीएस में या पल्मोनरी फाइब्रोसिस में, एटलेसिस में कैसी आएगी, फाइन क्रेकल। प्लूरल फ्रिक्शन रब में क्या है, कौन सी डिजीज में आती है, ये प्लूराइटिस में आता है। बीजिंग साउंड अस्थमा के पेशेंटों में आती है। रोंकी किस में, सीओपीडी में और निमोनिया में। स्टाइडर किस में आती है, जो एपिग्लोटाइटिस हो रखा है या काउप का पेशेंट है, यहाँ पर एयरवे ब्लॉकिंग का पेशेंट है। ठीक है। अब नेक्स्ट अपन चलते हैं इसके रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चंस पुटअप होते हैं उनका। ठीक है, आज की वीडियो वैसे लंबी हो जाएगी, तो चलते हैं अपन इसके रिगार्डिंग क्या क्या क्वेश्चन पुटअप होते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है द लंग्स, सॉरी, फर्स्ट क्वेश्चन है द ब्रोंकियल ब्रीथ साउंड कैन बी द ऑस्कल्टेट। ब्रोंकियल ब्रीथ साउंड कहाँ से ऑस्कल्टेट हो सकती है। तो अपन ने डायग्राम से वापस चलते हैं ताकि इजीली याद रहे अपन को। ये हो गया अपन का ट्रेकिया, ये हो गया लंग्स, लंग्स के अंदर ये कैरिना हो गया, कैरिना के बाद में ये प्राइमरी, और प्राइमरी के बाद में ये सेकेंडरी, और सेकेंडरी के बाद में ये टर्सरी। तो ये हो गया ब्रोंकी एरिया। ठीक है। फर्स्ट है पेरिफेरल ऑफ द लंग्स, अपन को पूछा है ब्रोंकी ब्रीथ, तो ब्रोंकी एरिया कहाँ से होती है, मैं डायरेक्टली बता देता हूँ कि ये ब्रोंकी एरिया होती है। ब्रोंकी एरिया होता है अपन का ट्रेकल एरिया से। कहाँ से होती है, ट्रेकल, ट्रेकल एरिया से। ठीक है, जो अपन ने सबसे पहले नॉर्मल साउंड्स के अकॉर्डिंग पढ़ा था। ठीक है। और सेकंड अगर डिजीज की सेकंड नॉर्मल है जो है ब्रोंकी वेस्कुलर साउंड। ब्रोंकी वेस्कुलर कहाँ से जनरेट होती है, अगर सेकंड क्वेश्चन अपन देखें तो ब्रोंकी वेस्कुलर होती है अपनी, ब्रोंकी वेस्कुलर साउंड होती है ब्रोंकी एरिया से। कहाँ से आती है, ब्रोंकी एरिया बोले तो ब्रोंकी एरिया या प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी। तो यहाँ से कौन सी होती है, ब्रोंकी वेस्कुलर, वेस्कुलर साउंड। ठीक है। तो अपन के यहाँ पे दो क्वेश्चंस पुटअप हो गए कि ब्रोंकी ब्रीथ कहाँ से आती है, ब्रोंकी ब्रीथ आती है ट्रेकल। तो अपन थोड़ा सा स्पीडली अगर इन क्वेश्चन को एक बार देख लेंगे। ठीक है। हाँ, बेसिक क्वेश्चंस हैं ये, अभी तक तो जो भी है ना, मैं जो भी एग्जाम में पुटअप होता हूँ उसको हाईलाइटेड कर दूंगा। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि दीज द टाइप्स ऑफ द ब्रीथ साउंड
आर द फाउंड एट द साइट ऑफ द ब्रोंकी एंड द located the anteriorly at the first or second intercostal space and posteriorly in the between the scapula। कि इनमें से कौन सी साउंड है जो ब्रोंकी साइड से, कहाँ से, ब्रोंकी साइड से लोकेटेड है। तो एंटीरियरली तो अपन चेक करते हैं फर्स्ट और सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, और पोस्टीरियरली चेक कर रहे हैं बिटवीन द स्केपुला। तो ऐसी कौन सी साउंड है जो अपन चेक करते हैं। तो फर्स्ट में अपनी की क्रैकल, सेकंड में विजिंग्स, और थर्ड में ब्रोंकियोवेस्कुलर, और फोर्थ में है वेस्कुलर। तो अपन ये जो एरिया हो गया फर्स्ट और सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस या जो स्केपुला है, तो मैं या मान लो ये ट्रेकिया हो गया, ये लंग्स हो गया, ये जो फर्स्ट इंटरकोस्टल और सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस का है, मान लो ये यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस है। और स्केपुला की भी बात करें तो ये पीछे की तरफ से अपना लंग्स हो गया, और पीछे की तरफ ये मैंने हल्का सा स्केपुला बनाया है, तो यहाँ पे ही वापस स्केपुला की तरफ चेक करेंगे। तो ये एरिया कौन सा रहेगा, तो ये एरिया रहता है अपन का अपर का रहता है। अपर की अगर अपन बात करें तो अपर का है ब्रोंकी एरिया या ट्रेकिया का एरिया, क्या है, ट्रेकिया का एरिया। और ये कौन सा एरिया आ गया, ये आ गया ब्रोंकी का एरिया। ठीक है, क्वेश्चन में क्या पूछा था, ब्रोंकी आर द लोकेटेड द एंटेरियर फर्स्ट और द सेकंड। तो सेकंड का अपन फर्स्ट और सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में कौन सा एरिया आता है, ब्रोंकियो वेस्कुलर एरिया आता है। कौन सा आता है, ब्रोंकियो वेस्कुलर। तो आंसर में क्या रह गया, सी आंसर रह गया। ठीक है, आगे समझ में। नेक्स्ट अपन चलते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि दीज द ब्रीथ साउंड आर फाउंड द एंटेरियरली, ठीक है, एंड द पोस्टेरियरली थ्रू आउट द पेरिफेरल ऑफ द लंग्स। इसमें पेरिफेरल लंग्स का हाईलाइटेड करके रखना। ठीक है, पेरिफेरल, पेरिफेरल से अपन ने क्या देखा था कि मान लो ये अपना लंग्स हो गया, इसकी ये बाहर की लेयर, ये एक अंदर की लेयर। अगर मान लो यहाँ पे प्लूरल फ्लूइड है, तो ये पेरिफेरल को अपन चेक करें तो पेरिफेरल में कौन साउंड्स आएगी, कौन सी आएगी। ठीक है, तो फर्स्ट में अपन ने फर्स्ट ऑप्शन में क्या लिख रखा है, हाई पिच द विजिंग साउंड, सेकंड में द वेस्कुलर साउंड, और थर्ड में द डिसकंटिन्यूस साउंड, और फोर्थ में है डी में क्या है, ब्रोंकियल साउंड। तो बात करते हैं कि इसमें वेस्कुलर है, जो पेरिफेरल है उसको अपन किस कौन सा एरिया है, ये वेस्कुलर साउंड है। कौन सी है, पेरिफेरल से अपन क्या याद रखते हैं, वेस्कुलर साउंड। ठीक है, तो वेस्कुलर साउंड। ठीक है, पेरिफेरल से कौन सा याद रखते हैं अपन, वेस्कुलर साउंड। ठीक है, जो अपन ने फर्स्ट में ही स्टार्टिंग में पढ़ लिया था। पेरिफेरल बोले तो वेस्कुलर में क्या होता है, पेरिफेरल ऑफ द लंग्स। ठीक है, नेक्स्ट अपन चलते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन। फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है कि द विल द असेसिंग द पेशेंट द लंग साउंड यू नोट द ब्रोंकियल ब्रीथ। क्या है, ब्रोंकियल ब्रीथ साउंड इन द पेरिफेरल ऑफ द लंग्स फील्ड। ठीक है, द वाट कुड द फाइंडिंग द रिप्रेजेंटिंग। इसमें बोल रहा है कि आप अगर चेक कर रहे हो पेशेंट के पेरिफेरल एरिया को, ठीक है, पेरिफेरल एरिया को चेक करो और उसमें कौन सी साउंड आ रही है, द ब्रोंकियल ब्रीथ साउंड आ रही है। ब्रोंकियल ब्रीथ कहाँ से जनरेट होती है, ट्रेकिया से, ट्रेकिया एरिया से होती है। ठीक है ना, तो वो साउंड्स कहाँ सुनाई दे रही है, पेरिफेरल एरिया में। तो ये सही है या गलत उसके रिगार्डिंग है। तो फर्स्ट में क्या पूछा गया है, दीज साउंड आर द नॉर्मल फाइंडिंग, सेकेंड है द पल्मोनरी एम्बोलिज्म के पेशेंटों में आती है, और थर्ड में क्या लिख रखा है कि ये द लंग्स कंसोलिडेशंस द लाइक द निमोनिया, और फोर्थ में है द प्लूराइटिस। अगर मान लो पेरिफेरल में अगर हल्की सी द फ्रिक्शन रब की आती है आवाज़, जो फ्रिक्शन की आती तो उसको अपन बोल सकते थे प्लूराइटिस, बट ऐसा है नहीं। इसमें बोल रहा था ब्रोंकियल ब्रीथ। ब्रोंकियल ब्रीथ में कैसी रहती है, ये रहती है हाई पिच साउंड रहती है। क्या रहती है, हाई पिच। अब जैसे ही अगर अब लोअर की साइड में अगर हाई पिच साउंड आ रही है तो वो कौन सी कंडीशन में रहेगा, वो रहेगा लंग्स कंसोलिडेट विद द लाइक द निमोनिया। अगर हाई पिच साउंड आ रही है पेरिफेरल में तो वो रहेगी निमोनिया की कंडीशन में। कौन सी कंडीशन में, निमोनिया के पेशेंटों में। तो वो आंसर क्या रहेगा अपन का, लंग कंसोलिडेट है और वो क्या आ रही है, निमोनिया के पेशेंटों के अकॉर्डिंग वो आवाज़ आ रही है। ठीक है, नेक्स्ट अपन चलते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या है, द सेलेक्ट द ऑल द फॉलोइंग्स दैट द कंसिडर द डिसकंटिन्यूस ब्रीथ साउंड।
अब एक हल्का सा अपन का एक डिसकंटिन्यूस और कंटिन्यूस के रिगार्डिंग छोटा सा क्वेश्चन है, वो मैं एक बार वापस यहाँ पे पढ़ा देता हूँ आपको। अगर अपन ने जो ट्रिक बनाई थी, यहाँ हिंदी में लिख देता हूँ मैं, कौन फंस कौन फंसा कौन फंसा प्यार में वो रोएगा सारी रात, सारी रात। अब कौन से जो तीन है, कौन से बोले तो फोर्स क्रेकल, फोर्स क्रेकल, और फंसा से फाइन क्रेकल, फाइन क्रेकल, प्यार का मतलब प्लूरल, फ्रिक्शन रब। ये तीनों किस में आती है? डिसकंटिन्यूस में। किस में रहेगी? डिसकंटिन्यूस में। ठीक है। अब वापस है कि वो रोएगा सारी रात, तो वो बोले तो यहाँ मैं इधर लिख सकता हूँ कंटिन्यूस, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कंटिन्यूस। ठीक है, कंटिन्यूस। तो डिसकंटिन्यूस में तो ये तीन चीज़ें आती हैं, फोर्स, फाइन और प्लूरल फ्रिक्शन रब। तो इसमें है कंटिन्यूस में क्या है, तो वो रोएगा सारी रात, तो वो का मतलब ये रहेगा विजिंग, विजिंग साउंड। नेक्स्ट है विजिंग के बाद में क्या है, रोएगा मतलब रोंकी, रोंकी, और सारी का मतलब है स्टार्डर, स्टार्डर साउंड। ठीक है। तो ये एक छोटा सा कंसेप्ट था डिसकंटिन्यूस से और कंटिन्यूस से। इसका मतलब क्या होता है कि इसमें क्वेश्चन में पूछा गया था डिसकंटिन्यूस ब्रीथ कौन सी है। तो डिसकंटिन्यूस में अपन की फर्स्ट है कोर्स करेकल, तो इसमें कोर्स करेकल कहाँ है? एफ में है। सेकंड है फाइन क्रेकल, फाइन क्रेकल किस में? डी में है। और प्लूरिफ्रिक्शन रब सी में है। तो आंसर क्या हो गया अपन का? सी और डी और एफ। तो ये हो गया अपन का आंसर, सी, डी और एफ। ठीक है, ये हो गया अपन का आंसर। तो एक छोटा सा बेसिक क्वेश्चन अभी तक कहीं पुटअप हुआ नहीं है। ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं 6 नंबर क्वेश्चन। हाँ, 6 नंबर क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसको ध्यान से देखना। ठीक है, 6 नंबर क्वेश्चन है द ट्रू एंड द फॉल्स, द लो पिच विजिंग्स आर द polyphonic sound that can be the clear when the cuffings। इसमें बोला है कि भाई अगर लो पिच बीजिंग साउंड है और वो भी पोलीफोनिक्स, बट एक छोटी सी क्या है यहाँ पे इसने गलती कर दी, पोलीफोनिक नहीं होता है, ये मोनीपोलिंग होता है। जो बीजिंग साउंड होती है वो क्या होती है? मोनीपोलिंग साउंड। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि द बीजिंग साउंड क्या रहती है? मोनोफोनिक साउंड होती है। कौन सी होती है? बीजिंग साउंड होती है मोनोफोनिक। इसको अपन सेकंड नाम है मोनोफोनिक साउंड्स। ठीक है। कैन बी द क्लियर्ड द व्हेन द कपिंग, जो कपिंग से कभी क्लियर नहीं होती है। तो ये आंसर क्या रहेगा? फॉल्स रहेगा। तो ये स्टेटमेंट क्या है? फॉल्स है। आंसर क्या हो गया? फॉल्स। ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं 7 नंबर क्वेश्चन। 7 नंबर क्वेश्चन क्या पुटअप है कि दिस द लंग साउंड इज द कंटिन्यूअस हाई पिच। ठीक है ना, हाई पिच है विद द म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट साउंड्स। म्यूजिकल अपन ने देखा था। ठीक है, म्यूजिकल बोले तो यहाँ पे उल्टा अपन को बनाना है। ठीक है, साउंड्स दैट द पोलीफोनिक्स। ठीक है, अभी मैंने पहले ही बताया था कि म्यूजिकल होती है वो कौन सी होती है? मोनोफोनिक। ठीक है। अकर द मेनली ड्यूरिंग द एक्सप्रेशंस। ठीक है, बट कैन बी द प्रेजेंट विद द इंस्पिरेशन। ये बोल रहा है कि जो म्यूजिकल साउंड है वो एक्सप्रेशन के दौरान भी है और इंस्पिरेशन के दौरान है। तो इसको अपन बोलते क्या है? ठीक है, 7 नंबर क्वेश्चन में इसको जो इसमें बोल दिया कि म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की तरह आती है और ये पॉलीफोनिक भी है, ये इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन दोनों के दौरान सुनाई दे रही है। तो इसको क्या बोलते हैं? तो फर्स्ट में स्टाइडर। स्टाइडर कहाँ से आती है अपन की? इपिग्लोटिस से आती है। आती कैसी है? इपिग्लोटिस से। फाइन स्क्रेकल फाइन की तरह आएगी। इसमें हाई पिच द व्हीजिंग साउंड, इसमें लिख कर रखा है कि हाई पिचिंग है। हाई पिच क्या है?
म्यूजिकल्स बोले तो वीजिंग साउंड है, तो आंसर में क्या हो गया, हाई पिच वीजिंग साउंड। तो आंसर क्या है अपन का, हाई पिच वीजिंग साउंड। तो मैंने यहाँ पे इसलिए ये डब्ल्यू बनाया था कि एम फॉर अपन को याद रखना है डब्ल्यू, ठीक है। एम फॉर म्यूजिकल साउंड बोले तो वीजिंग साउंड। और लास्ट में क्या है, हाई पिच विद द क्रैकल, क्रैकल्स नहीं होती, क्रैकल्स में रहती है हाई पिच, बट यहाँ पे हाई पिच का कोई ऐसा दिया नहीं, यहाँ पे दिया है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। नेक्स्ट अपन चलते हैं 8 नंबर क्वेश्चन पे। 8 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि ऑन ऑस्कल्टेशंस ऑफ ए पेशेंट्स इन रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस यू हियर द लो पिच, ठीक है ना, यहाँ पे मेंशन करना कि लो पिच है, हार्स द साउंड्स दैट आर द मोनोफोनिक्स, क्या है मोनोफोनिक्स, एंड दीज द प्रेजेंट ओनली ड्यूरिंग द एक्सपीरेशंस, ठीक है ना। ये कब सुनाई देती है, ये एक्सपीरेशन के दौरान सुनाई देती है। कौन सी साउंड है, तो लो पिच साउंड है, साथ में क्या है हार्श साउंडेड है, और विथ में है मोनोफोनिक है, और वो भी कब सुनाई देती है, एक्सपीरेशन के दौरान। अब अपन बात करते हैं स्टाइडर कब सुनाई देती है, इंस्पिरेशन और एक्सपीरेशन के दोनों के दौरान, ठीक है। और वेस्कुलर, जो वेस्कुलर है वो कब सुनाई दे, कैसी है वो वेस्कुलर होती है, वेस्कुलर अपनी होती है लो पिच होती है, क्या रहती है, लो पिच साउंड। और रेल्स बोले तो रेल्स कैसी रहती है अपनी की, रेल्स रहती है क्रैकल्स की तरफ। तो क्रैकल्स में क्या रहता है कि अपन की आती है हाई पिच साउंड, क्या रहती है, हाई पिच साउंड रहती है। और रोंकी में क्या रहता है, रोंकी, रोंकी बोले तो रोंकी एरिया में हाई लो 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 हाई, इसमें रहेगा अपन की लो पिच साउंड, क्या रहेगी, लो पिच साउंड, ठीक है। तो अपन को पूछा क्या गया था कि भाई एक तो लो पिच साउंड है, ठीक है, और इसमें हार्श साउंडेड है, और वो भी मोनोफोनिक और एक्सप्रेशन के दौरान आती है। तो एक्सप्रेशन के दौरान क्या क्या आती है, एक तो एक्सप्रेशन के दौरान आती क्या क्या है, तो ये आती है अपन की एक्सप्रेशन के दौरान, एक तो रोंकी आती है एक्सप्रेशन के दौरान, ठीक है। और रेल्स भी आती है अपन की इंस्पिरेशन के दौरान, इंस्पिरेशन के दौरान। वे और वेस्कुलर क्या रहेगी, इंस्पिरेशन में ग्रेटर रहती है, और ये बोथ के टाइम रहती है। तो ये अपन के आंसर में क्या सेट हो रहा है कि रोंकी सेट हो रही है। कैसी है रोंकी, क्या होती है, लो पिच होती है। तो आंसर क्वेश्चन में क्या लिखा था, लो पिच हर सेट साउंडेड है, और वो भी क्या कब आती है, एक्सप्रेशन के दौरान। तो आंसर क्या रहेगा, वो रोंकी है, कौन सी है, रोंकी साउंड है, कौन सी है, रोंकी साउंड, ठीक है। आ गया समझ में। नेक्स्ट अपन बात करते हैं 9th नंबर क्वेश्चन। 9th नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, you are the auscultings a patient's the lung sound during the assessment, you note there is the low pitch sound, ठीक है ना। जो भी है अपन को मेंशन करना लो पिच साउंड है, विथ हार्श ग्रेंटिंग साउंड, दैट साउंड द लाइक ऑफ द प्लूरल फ्रिक्शन रब, कैसी आ रही है, वो प्लूरल फ्रिक्शन रब की तरह आ रही है, ठीक है। हाउएवर यू आर नॉट श्योर if this is the pleural friction rub और द पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब। अब ये बोल रहा है कि वो जो साउंड है उसका फाइंडिंग नहीं हो पा रही है कि ये प्लूरल फ्रिक्शन रब की है या पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब की है, पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब की है या प्लूरल फ्रिक्शन रब की है। तो व्हाट डू यू नेक्स्ट द डिटर्मिनेशंस ऑफ द डिफरेंट। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसको अपन इलिबरेटिव वे में देखते हैं। तो फर्स्ट में क्या लिख रखा है कि हैव द प्रेजेंट द कप एंड द सी इफ यू द साउंड द क्लियर, ठीक है। ये बोल रहा है कि खांसी करेगा अगर साउंड क्लियर हो गई तो अपन आइडेंटिफाई कर लेंगे कि ये प्लूरल फ्रिक्शन रब है या पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब है। सेकंड क्या बोल रहा है कि असेस द पोस्टीरियर द लोअर लोब ऑफ द ओनली, ये बोल रहा है कि पोस्टीरियर तरफ में लोअर लोब का चेक करोगे तो ये आइडेंटिफाई हो जाएगा। थर्ड क्या बोल रहा है, हैव द पेशेंट्स द होल्ड देयर द ब्रीथ एंड द नोट इफ द साउंड्स इज द स्टिल प्रेजेंट। ये बोल रहा है कि आप है ना क्या करो, जो पेशेंट मान लो ये है इसका लंग्स है, और ये हो गया लंग्स इधर का, और यहाँ पे मान लो ये हार्ट हो गया पेशेंट का, ठीक है। अब मान लो इसको बोल रहे हैं कि भी तुम होल्ड करो, रेस्पिरेशन को होल्ड करो। जैसे ही होल्ड करोगे और फिर चेक करोगे तो उस टाइम अगर मान लो अगर
अगर साउंड्स आ रही है तो फिर वो तो हो गई अपन की पेरिकार्डियल की, किसकी रहेगी, पेरिकार्डियल की। जब भी अपन ने लंग्स को होल्ड कर लिया फिर भी साउंड आ रही तो फिर वो किसकी रहेगी, पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब की साउंड है। तो एक इससे क्या कर सकते हैं अपन, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं कि द प्लेस द पेशेंट इन सुपाइन पोजिशन एंड द रीअसेस द साउंड्स। अब एक अपन को छोटा सा एक एग्जाम्पल लेके देखते हैं। अगर मान लो आप यहाँ पे बैठे हो, ठीक है, और एक इस कमरे में कूलर चल रहा है, एक इस कमरे में कूलर चल रहा है, आपको यहाँ पे कूलर की आवाज़ सुनाई दे रही है, ठीक है, दोनों दोनों का कूलर चल रहे हैं और दोनों की आवाज़ आ रही है। अब मान लो अब आपको आइडेंटिफाई करना है कि या तो इस कमरे का कूलर अपन को, इस कमरे कूलर की आवाज़ कैसी है और इस कमरे कूलर की आवाज़ कैसी है। तो सबसे पहले क्या करना रहेगा, अपन को एक कूलर को बंद करना है। जैसे अपन एक कूलर को बंद करेंगे तो अपन को दूसरे कूलर की आवाज़ इजीली सुनाई देगी, ठीक है ना। वैसे इसमें किया गया था कि भाई पेशेंट को होल्ड करने, क्या करनी है, ब्रीथ को होल्ड करना। मान लो इस कूलर को अपन ने क्या किया, बंद किया है, और बंद करने के बाद इस सेकंड वाले कूलर की आवाज़ अपन को अच्छे से सुनाई देगी। तो फिर क्या करना है, जैसे ब्रीथ को होल्ड किया और नोटिफाई द साउंड, अगर साउंड और भी सुनाई दे रही है तो फिर वो क्या रहेगी, पेरिकार्डियल, मतलब ये क्या रहेगी, सेकंड वाले कूलर की आवाज़ रहेगी। तो क्या रहेगी, पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब रहेगा, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को वापस एक बार अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लेना है इस क्वेश्चन का, तो ठीक है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, क्या रहेगा, वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट अपन चलते हैं 10th नंबर क्वेश्चन। 10th नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, द ट्रू एंड द फॉल्स, द लंग्स, लेफ्ट लंग्स है द 3 लोब्स, अपर लोब, मिडल लोब और लेफ्ट लोअर लोब। ये तो एक बेसिक क्वेश्चन था अपन का कि भाई अगर अपन देखें तो R4, ये मैंने आर बोले तो राइट लंग्स, राइट लंग्स में कितने लोब होते हैं, ये हो गए, आर से मैंने बनाए तो 3 लोब हो गए, 1 2 एंड 3। और लेफ्ट से अपन देखें तो लेफ्ट से कितने लोब बन रहे हैं अपने, लेफ्ट से बन रहे हैं 1 और 2। क्वेश्चन में क्या बोला गया था, ट्रू एंड फॉल्स बताना है कि लेफ्ट लंग्स में कितने लोब होते हैं, 3। तो ये यहीं पे क्वेश्चन क्या हो गया, गलत हो गया। लेफ्ट में कितने रहते हैं, 2 ही लोब होते हैं। तो आंसर क्या रहेगा अपन का, फॉल्स है, ये स्टेटमेंट ही फॉल्स हो गया, ठीक है ना। कैसे बनाया था मैंने, तो वापस एक बार देख लेना, आर बनाया, आर फॉर राइट, और राइट को मैंने यहाँ पे वापस ऐसे जोड़ दिया। तो कितने लोब हुए, 1 2 एंड 3। और एल फोर अपन ने कितने बनाए, यहाँ पे एल लिखा पहले, और 1 और 2 लोब हो गए, ठीक है ना, इजी वे में याद हो जाएगा। नेक्स्ट अपन चलते हैं 11th नंबर क्वेश्चन। The true and the false, during the auscultations the anterior part of the chest, the mainly the provided an assessment of the upper lobe, ठीक है, of the upper lobe, the right and the left lungs, will you the posterior part of the chest provided the mainly the provided the assessment of the lower lobes, the right and the left lungs। ये बोला गया है कि भाई आप जब भी ऑस्कल्टेट कर रहे हो, तो जब भी ऑस्कल्टेट करते हो तो अपर लोब का चेक करते हो, तो उस टाइम कहाँ प्लेसमेंट करते हो, एंटीरियर पार्ट में, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे ये लंग्स है और मैंने यहाँ अपर लोब को अगर चेक कर रहा हूँ, तो मैं अगर मान लो यहाँ एंटीरियर पार्ट में अगर चेक कर रहा हूँ तो फिर वो क्या होगा, राइट के एंटीरियर पार्ट में, और ये हो गया लेफ्ट लंग्स के। तो इसमें भी अगर मैं अपर लोब में चेक कर रहा हूँ तो वो भी एंटीरियर चेक कर रहा हूँ तो वो भी अपर लोब का क्या मीन्स रहेगा, जो ये मान लो ये क्लेविकल है अपनी, ठीक है, तो क्लेविकल के जस्ट पास में, ठीक है। तो ये क्या हो गई, अपन का एरिया हो गया अपर लोब। कहाँ से चेक कर रहे हैं अपन, एंटीरियर चेक कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, एंटीरियर पोर्शन से चेक कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ से अपन फाइंडिंग कर सकते हैं कि भाई अपन ने एंटीरियर पार्ट से चेक किया और अपर लोब को चेक कर रहे हैं, वो भी राइट और लेफ्ट लंग्स में चेक कर रहे हैं। यहाँ तक तो बात ठीक थी। नेक्स्ट अपन चलते हैं पोस्टीरियर पार्ट ऑफ द chest, they provide the mainly the providing assessment the lower lobes of the right and the left lung। अब जैसे ये मान लो ये अपना स्केपुला हो गया, ठीक है, ये लंग से नहीं स्केपुला है। अब मान लो ये सेकंड स्केपुला हो गया। अब मैं अगर यहाँ से स्केपुला मतलब पोस्टीरियर अगर चेक कर रहा हूँ, ये हो गया राइट साइड, ये हो गया लेफ्ट साइड।
पोस्टीरियरली अपन मैं चेक कर रहा हूँ, वो क्या कर रहा हूँ लोअर लोब में। तो लोअर लोब में यहाँ पे मैं अगर चेक कर रहा हूँ तो फिर ये भी क्या हो गया, राइट और लेफ्ट लंग्स के लोअर लोब में अपन चेक करें, ये भी स्टेटमेंट सही है। यहाँ पर आंसर क्या रहेगा, ट्रू रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट अपन चलते हैं 12th नंबर क्वेश्चन। 12th नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, when they ausculting the anterior part of the chest, the specifically the apex, इसको अपन apex of the lungs, it is the best to the auscultate the where the with the stethoscope। अब अपन को apex चेक करना है, ठीक है ना। apex के बोले तो मैं मान लो यहाँ पे ये लंग्स की स्ट्रक्चर हो गई अपन की, और ये राइट ये लेफ्ट लंग्स। अब मेरे को अपेक्स चेक करना है, ये मान लो ये क्लेविकल हो गए, ये क्लेविकल हो गए, ठीक है क्लेविकल। और अपन को क्या करना है, अपेक्स चेक करना है। तो कहाँ चेक करना होगा, क्लेविकल के पास में, ये अबोव द क्लेविकल। कहाँ लिख रखा था, फर्स्ट में क्या है, द स्लाइटली अबोव द क्लेविकल। तो फर्स्ट में लिख रखा है द स्लाइटली अबोव द क्लेविकल, तो अपना आंसर यही होता है। ठीक है, सेकंड देख लेते क्या है कि सेकंड लिखा द सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस ऑफ द मिड क्लेविकल लाइन। अगर मान लो ये मिड क्लेविकल लाइन है और वो भी सेकंड इंटरकोस्टल में, तो ये इसमें कौन सा हो जाएगा, इसमें हो जाएगा मिडल लोब हो जाएगा। क्या हो जाएगा, मिडल लोब हो जाएगा। ठीक है, अपन को कहाँ पूछा गया था, अपेक्स का पूछा गया था। अपेक्स का पूछा गया तो अपेक्स में क्या रहेगा, स्लाइटली अबोव द क्लेविकल। थर्ड में क्या लिख रखा है, द फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस ऑफ द मिड क्लेविकल, वो भी मिडल लोब के लिए ही है। और सिक्स में सिक्स इंटरकोस्टल स्पेस ऑफ द मिड एक्सिलरी लाइन, वो भी मिडल लोब के लिए है। तो ये तीनों के तीनों मिडल लोब के लिए, ये एक अपर लोब के लिए है। तो आंसर क्या रहेगा, द स्लाइटली अबोव द क्लेविकल। ठीक है, नेक्स्ट अपन चलते हैं। ये अपन ने पिछले सेशन में ये सारा कंप्लीट किया है, ठीक है ना, कि कहाँ कहाँ पोजीशन से अपन चेक कर सकते हैं। अगर किसी ने वीडियो नहीं देखा तो वो अच्छे से देख ले। इलोबरेटिव वे में पढ़ाया था अबव द क्लेविकल, फिर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, फिर फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस, फिर सिक्स मिड एक्सिलरी लाइन। तो ऐसे मैंने ट्रिक बना के आपको अच्छे से समझाया था, ठीक है ना। अब नेक्स्ट अपन चलते हैं 13 नंबर क्वेश्चन। आज थोड़े से क्वेश्चन अपन फास्ट करेंगे, तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन, 13 नंबर क्वेश्चन क्या है, द राइट द मिडल लोब्स इज द ऑस्कल्टेट विद द स्टेथोस्कोप ऑफ द वेयर। अगर राइट साइड का अपन को मिडल लोब चेक करना है तो स्टेथोस्कोप को कहाँ रखना है। अगर राइट साइड का मिडल लोब को अपन स्टेथोस्कोप चेक करना है तो मैंने पिछले ये क्वेश्चन में बताया था कहाँ मेंशन करना है। तो मिडल लोब के लिए ये सेकंड, फोर्थ और सिक्स था। अब इसमें क्या क्या लिख रखा है, थर्ड